हाय दोस्तों, आज मैं आपको लाइव स्ट्रीम करके दिखा रहा हूँ एक्सट्रीम कार ड्राइविंग का। देखो कौन सी गाड़ी देखते हैं। जमुना दास बजाज, जमुना दास। ए उठ रहे जनावर, बीच में बैठो सुनो। मुझे लगता है कि पूरे इस आंदोलन के दौरान अगर देखें आज़ादी से पहले तो बाकी जो ऑप्शन है उसमें इंडस्ट्रीज है, लेकिन जमुनालाल बजाज इसके लिए आप अगर तकलीफ पढ़ा कि वो आंदोलन में भी जो गांधी जी के साथ जो गांधी जी वापस आए थे पत्रिका के साथ थे और गांधी जी ने अपना स्टिकर लेना होगा आज। लगता है कि ये जमुनालाल बजाज के साथ ज़्यादा सही जहाँ तक मेरी पूछना चाहेंगे और कुछ नहीं सकता जाएंगे उसके साथ जमुनालाल बजाज कम्युनिटी। जी खान साहब आप बिल्कुल सही अंग्रेज सरकार ने जमुनालाल बजाज को एक मानद मजिस्ट्रेट नियुक्त किया प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जब उन्होंने युद्ध नीति के लिए धन प्रदान किया तो उन्होंने उन्हें राय बहादुर की उपाधि से सम्मानित किया, जो उन्होंने बाद में 1921 के असहयोग आंदोलन के दौरान लौटा दिया। जमुनालाल बजाज सही उत्तर। 6,40,000 रुपए जीत गए आप डॉक्टर साहब, बहुत बहुत बधाई आपको। अब आपके पास कोई लाइफलाइन नहीं बची, सोच समझ कर उत्तर दीजिए। 12,50,000 रुपए ठीक जुड़िए। इनमें से कौन सी जोड़ी राक्षसों की जोड़ी थी जो ब्राह्मणों को भोज पर आमंत्रित करके उनकी हत्या कर देते? Which of these is a pair of Rakshas who used to invite people to a feast